इतनी ज़्यादा है कि हमारे गाड़ी के डोर वगैरह बिल्कुल जमे हुए, बर्फ फटती है। ओ भाई, हट गई। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हुई है स्नोफॉल हमारे गांव में और काफ़ी अच्छी बात है। एप्पल ऑर्चर्ड के हिसाब से हमारे बगीचों के लिए स्नोफॉल की काफ़ी ज़रूरत थी, तो स्नोफॉल हुई है। आपको भी मैं दिखाता हूं कि किस तरह की स्नोफॉल हुई है। चेक इट आउट, और ब्लॉग अच्छा लगे तो एंजॉय ज़रूर करें। रैबिट, खरगोश कहाँ है भाई? हेलो, निकल गया देखो। हेलो, इसे अभी कुछ खाने के लिए चाहिए, मेरे हाथ को खा रहा है, तो मैं इसे खाने के लिए भी कुछ ले आऊँगा। हेलो हेलो हेलो, ये देखो। तो दोस्तों, ये है एप्पल, तो ये है हमारा स्मार्ट रैबिट। बहुत भूख लगी है, इसको देख सकते हैं आप, बहुत ज़्यादा। तो चलो मैं फटाफट से एक सेब अंदर डाल देता हूँ, ये दूसरा भी और ये तीसरा भी। माइनस में टेम्परेचर है अभी, और स्नोफॉल अभी भी कंटिन्यू हल्का हो रहा है। तो चलो चलते हैं, देखते हैं हमारी इग्नी स्टार्ट होती है या नहीं होती है आज फर्स्ट सेल्फ में, जो कि अभी बर्फ़ के नीचे दबी हुई है। तो दोस्तों, आप देख रहे हैं स्नोफॉल पूरी तरीके से होने की तैयारियां हैं। कुछ रात को हल्की हो चुकी है, ये देख सकते हैं आप, 2 इंच के आसपास हो चुकी है, और अभी भी कंटिन्यू धुंध पड़ चुकी है और स्नोफॉल होने वाली है। ये हमारी गाड़ी, तो दोस्तों ये हमारी कार यहाँ पर है। देखते हैं आज ये स्टार्ट होती है नहीं होती है। तो ट्रिप से आने के बाद, फैमिली टूर के आने के बाद, हमने इसे बिल्कुल भी स्टार्ट नहीं किया है, यहीं पर खड़ी है। तो यहाँ पर चलो थोड़ी सी बर्फ़ हटा दो, ये देखो कितनी बर्फ़ पड़ी है, इतनी बर्फ़ पड़ी है। थोड़ी सी इसकी हेडलाइट भी साफ़ कर लेते हैं। और थोड़ा सा शीशा साफ़ कर देते हैं। इसके बाद चलते हैं गाड़ी के अंदर और देखते हैं फर्स्ट सेल्फ में स्टार्ट होती है या नहीं होती है इतने टेम्परेचर में। ये देख लो आप, टेम्परेचर तो ऑलमोस्ट माइनस में ही है। तो दोस्तों, हम आ गए हैं कार के अंदर और कार को कर दिया न्यूट्रल। चलिए की को लगाते हैं। ये हमारी की लग रही है और ये इग्निशन हुआ ऑन। देखते हैं फर्स्ट सेल्फ में बिना एक्सीलेटर के स्टार्ट होती है या नहीं होती है। वाओ! तो दोस्तों, कार स्टार्ट हो चुकी है बिना एक्सीलेटर के। ये देखें आप, कुछ भी नहीं दबाया है। हमारी स्क्रीन भी ऑन हो रही है। बाहर अगर मैं कोशिश करूँ वाइपर चलाने की, तो देखते हैं कि बर्फ़ हटती है। ओ भाई, हट गई। एक बार फिर से। अमेजिंग। तो थोड़ी देर कार को वार्म अप करेंगे, और ऐसे पेट्रोल इंजन जल्दी ही स्टार्ट हो जाता है। फिर भी हमने चेक करना था कि होता है या नहीं होता है। तो गाड़ी तो स्टार्ट होगी है, गाने सुनेंगे, वार्म अप करेंगे गाड़ी को, और फिर निकलेंगे घर की ओर। वैसे अभी लाइट तो है, अगर नहीं होगी तो कार में चार्ज करने के लिए आना पड़ेगा। ये चार्जर लगा है, इसीलिए मैंने सोचा कि थोड़ा कार को वार्म अप रखें ताकि इसकी बैटरी चार्ज रहे। तो कार हो रही है वार्म अप। हम थोड़ी सी स्नो इससे हटा देते हैं। तो यहाँ तो आप देख रहे हैं रोड पर स्नो नहीं है, लेकिन घर के पीछे जाते ही
बैक साइड में काफ़ी ज़्यादा स्नो है, वहाँ पर थोड़ा सा ड्राइव करेंगे तो और थोड़े बहुत शॉट्स आपको दिखाएंगे कार के। और बर्फ़ अभी लगने वाली है। तो दोस्तों ठंड इतनी ज़्यादा है कि हमारे गाड़ी के डोर वगैरह बिल्कुल जमे हुए हैं, सारे के सारे, हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़ है। ये देखो आप घरों की छत पर कितनी ज़्यादा स्नो है। अभी भी घरों की छत पर पूरी की पूरी स्नो टिकी हुई है, बहुत ज़्यादा स्नो है अभी। तो उम्मीद है इससे भी थोड़ी सी और लग जाए।